अल्हम्दुलिल्लाह कहेंगे। और सुनने वाले जिसको छींक आई उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह कहेंगे। सुनने वाले यरहमुकल्लाह कहेंगे। सुनने वाले यरहमुकल्लाह, या रहमुकल्लाह नहीं, यरहमुकल्लाह। क्या बोलेंगे? यरहमुकल्लाह, यरहमुकल्लाह, हाँ यरहमुकल्लाह, यरहमुकल्लाह। छींकने वाले अल्हम्दुलिल्लाह, सुनने वाले यरहमुकल्लाह कहेंगे। फिर यहदीकुमुल्लाह भी कहेंगे। फिर पलटा के जवाब देंगे यहदीकुमुल्लाह। समझ लेना, छींक आने पर अल्हम्दुलिल्लाह, सुनने वाले यरहमुकल्लाह, फिर दोबारा पलटा के यहदीकुमुल्लाह।